हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं सिस्टर क्रिएटिव आइडिया चैनल। तो देखिए फ्रेंड्स, कल हमारे यहाँ लगभग 5 से 6 घंटे बारिश हुई है। बहुत ज़्यादा बारिश हुई है। तो देखिए गार्डन में काफ़ी चारों तरफ पानी पानी भरा हुआ है, बट उसके बाद भी गार्डन में फ्लावरिंग अच्छी हो रही है। प्लांट अच्छे हैं, ग्रोथ पर आ गए हैं। बहुत अच्छी ग्रोथ चल रही है सभी प्लांट की। टमाटर का प्लांट देखिए फ्रेंड्स, इसको हमने सपोर्ट दे दिया है क्योंकि ये बहुत लटका हुआ था, सपोर्ट दे दिया है। और कुछ प्लांट है जो टमाटर के, वो हमने शिफ्ट भी कर दिए हैं। वहाँ देखिए साइड में, ये सब मेरे हस्बैंड की कलाकारी है। वो जब अकेले आते हैं तो मेरे पीछे कुछ ना कुछ गार्डन में करते ही रहते हैं, मैं मना भी नहीं कर सकती। यहाँ देखिए छोटे छोटे प्लांट, ये सब टमाटर के ही हैं फ्रेंड्स। उनको पता नहीं है कि ये बोगनविलिया है, इसको पानी की कम ज़रूरत है, बट कोई बात नहीं। टमाटर के प्लांट देखते हैं कितने टाइम चलते हैं। और मेरी बोगनविलिया देखिए फ्रेंड्स, पत्ते गिनिए और फ्लावर गिनिए। बहुत ही अच्छा प्लांट है, हार्डी प्लांट है बिल्कुल। आप इसको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिए। बट फ्लावर है, पूरे साल फ्लावरिंग ही करेगा, पत्तियां बहुत कम देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो गार्डन अच्छा ही चल रहा है। छोटे छोटे प्लांट्स जो थे न्यू ग्रोथ पर आ चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इस तरफ आइए, यहाँ मैं आपको कुछ दिखाने वाली हूँ। ये देखिए, ये मेरा कट्टा जो है फ्रेंड्स, ये दिख रहा होगा। लगभग इसमें 6 महीने से ये लगा हुआ है। कुछ प्लांट भी थे इसमें। और ये जो प्याज है फ्रेंड्स, आज हम इसको निकालने वाले हैं और यहाँ कुछ ग्रो करने वाले हैं। मिर्च का प्लांट जो है वो भी मेरी ग्रोथ पर आ चुका है। बाकी सारे प्लांट अच्छे चल रहे हैं। और आपको मैं कुछ दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कल अचानक बारिश हुई है जिसकी वजह से मेरा खाद और मिट्टी दोनों पानी में ख़राब हो चुके हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, चमेली का प्लांट है और बहुत अच्छी ग्रोथ है इसकी। देखिए बारिश के बाद पत्तों की साइन देखिए फ्रेंड्स। और देखिए ये प्लांट जो है, ये कल नहीं था, कल जब मैं टेरेस पर आई थी, बारिश के बाद ही ये प्लांट निकला है। ये सब अच्छे चल रहे हैं। और इसकी ग्रोथ देखिए फ्रेंड्स, ग्रोथ अच्छी चल रही है। ये वाला पार्ट देखिए, जब मैंने इस पर वीडियो बनाया था तो बहुत नीचे की तरफ 2-4 पत्ते थे, बट अभी ऊपर की तरफ भी इसकी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। और फ्रेंड्स, ये बकेट आपको याद होगी, इसमें मेरी पत्तियों की खाद थी और मैंने यहाँ कुछ प्लांट इस पर रिपोर्ट किए थे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा है बोतल ब्रश, मैं ऊपर से दिखाऊंगी। ये मेरा पोई साग है, इस पर भी अच्छी ग्रोथ आ रही है। और ये सारे सीड हैं जिन्हें मुझे कलेक्ट करना है। और ये साइड में ये जो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, ग्लोई बेल है। और ये मैंने आई थिंक ये मैंने मधुमालती की बेल ही लगाई थी फ्रेंड्स, शायद, पक्का नहीं पता है। या फिर येलो ट्रम्पेट वाइन हो सकती है। ये येलो ट्रम्पेट वाइन है फ्रेंड्स, मैंने यहाँ से पहचान लिया, येलो ट्रम्पेट वाइन है ये। और ये भी ग्रोथ पर आ चुकी है आफ्टर रेन के बाद ये सब ग्रोथ पर आए हैं अच्छे, नहीं तो बिल्कुल सूखे हुए थे। यहाँ छोटा सा एक कुछ प्लांट निकल रहा है। पीछे की तरफ देखिए फ्रेंड्स, वो भी आई थिंक वो टमाटर ही है। ठीक है फ्रेंड्स, गार्डन अच्छा चल रहा है। ओह लवली, देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने लगाए थे बैंगन के सीड, वो भी ग्रो हो चुके हैं। ये सब बारिश के बाद ही कमाल हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, देखते जाइए। और देखिए फ्रेंड्स, एक मेरी बहुत ही प्यारी बेटी आई थी, मेरी भतीजी। मैंने उसको टमाटर ग्रो करना बताया था, वो थोड़ी टेंस थी किसी वजह से। फैमिली में प्रॉब्लम होती है सभी की, तो मैंने उसको टमाटर ग्रो करना बताया था कि उसके ध्यान थोड़ा गार्डनिंग की तरफ जाए और वो अपना टेंशन वगैरह भूल जाए। तो देखिए उसके ग्रो करे हुए सीड निकल चुके हैं। मैंने इसका वीडियो भी बनाकर भेजा है कि बेटा आपके प्लांट निकल गए जो आपने लगाए थे। तो चलिए फ्रेंड्स, बाकी सब अच्छा चल रहा है। ओहो, एक प्रॉब्लम हो गई है मुझे, इसके मुझे सीड कलेक्ट करने थे फ्रेंड्स, बट ये बारिश की वजह से सारा ख़राब हो गया। और ये नेक्स्ट फ्लावर पता नहीं कब खिलेगा। डहेलिया का प्लांट है फ्रेंड्स, आप जानते ही हैं। वहाँ पीछे की तरफ भी उसमें कुछ प्लांट वगैरह ग्रो हो रहे हैं, हाथ नहीं जा पाएगा वहाँ पर। चलिए ट्राई मारते हैं, नीचे बैठ जाते हैं। और ये देखिए, ये सदाबहार हैं, हस्बैंड ने ही लगाए हैं। एक्चुअली ये मेरा कंपोस्ट बिन था फ्रेंड्स, तो मैंने इसमें इस वाले प्लांट को रिपोर्ट किया था और नीचे से कुछ प्लांट इसमें निकल चुके हैं। चलिए बहुत अच्छा चल रहा है बाकी सब। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपके सामने ही अपनी प्याज जो है उसे निकाल रही हूँ। और इसमें मेरे सारा पत्तियों की खाद है फ्रेंड्स। उस टाइम मेरे पास, ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने बहुत गली सड़ी सी एक प्याज हो रखी थी, बस एक एक्सपेरिमेंट के तौर पर मैंने इसे ऐसे ही गाड़ दिया था। आपके सामने ही लगाई थी शायद मैंने ये। तो देखिए ये हमारी ग्रीन वेजिटेबल में हमारे पास प्याज हो चुकी है, तो हम इसे रख देते हैं साइड में। और यहाँ देखिए फ्रेंड्स, ये जो सारा है, नीचे इसमें पत्ते हैं मेरे। उस टाइम मेरे पास गार्डन में बहुत सारे पत्ते थे, तो बस एक एक्सपेरिमेंट करने के लिए मैंने इसमें पत्ते भर दिए थे और ऊपर से मैंने इसमें थोड़ी सी मिट्टी डाल दी थी। ये पत्तियों की खाद भी बन चुकी है, बट अभी पूरी तरह से नहीं बनी है। 1 से 1.5 महीना अभी इसको लगेगा। तो हम क्या करते हैं, इसमें थोड़ी सी सीड ग्रो कर लेते हैं फ्रेंड्स। अगर वो ग्रो हो गए
तो हम उन्हें बाद में शिफ्ट कर देंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें रेत की मात्रा भी थोड़ी सी है, क्योंकि मैंने जो इसमें मिट्टी यूज़ की थी वो पुरानी मिट्टी थी, मेरे किसी पॉट में से ही निकली हुई थी, फ्रेश मिट्टी मैंने यूज़ नहीं की थी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं सीड ले आती हूँ। उस तरफ काफ़ी धूप है। ये आपको बड़े वाले जो सीड दिख रहे हैं ये हैं शरीफा के सीड, ये मेरी मम्मी ने भेजे थे। और ये वाइट वाइट जो आपको दिख रहे हैं ये है हमारे खीरे के सीड जो मैंने मंगवाए हैं। तो चलिए इन्हीं को मैं ग्रो करना बताती हूँ, एक्सपेरिमेंट करके देखते हैं ये ग्रो होते हैं या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, आई होप आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पर मैंने एक यहाँ और एक यहाँ 2 शरीफा के बीज लगा दिए हैं, और यहाँ साइड में मैं खीरे के डाल देती हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। धूप निकल चुकी है तो मुझे कैमरे में क्लियर नहीं दिख रहा है, अगर आपको दिख रहा हो तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है फ्रेंड्स। ये देखिए 5 से 6 सीड जो है ये मेरे खीरे के हैं, और ये वाली मिट्टी जो है यही मिट्टी मैं इनके ऊपर कर देती हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। मिट्टी काफ़ी मॉइस्ट है क्योंकि कल रात ही काफ़ी सारी बारिश हुई है, तो बिन मौसम के बारिश हो रही है, पता नहीं ये फ़ायदा करेगी या नुकसान करेगी, ठीक है फ्रेंड्स। इसके बाद मैं इसमें वाटरिंग कर देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से हमारे सीड्स चले गए हैं मिट्टी के नीचे। फ्रेंड्स अब इसमें वाटरिंग कर देते हैं। आज का वीडियो और आज का टॉपिक आपको कैसा लगा? आफ्टर रेन मेरे गार्डन में जो नई चीज़ें दिखने को मिली है वो मैंने आपके साथ शेयर की है, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज का वीडियो कैसा लगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए वाटरिंग हमने कर दी है। मिट्टी पहले से ही काफ़ी मॉइस्ट है, फिर भी थोड़ा सा मिट्टी हम को गीला इसलिए कर रहे हैं कि ये जो सीड हैं अच्छे से पानी में चले जाए। ओके फ्रेंड्स, आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो बड़ा सारा लाइक कर देना। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे।